लो दोस्तों यार 99 वाली बैटरी है, इसने लिया 2 दिन हुए है, रिविया खराब चसनी बंद होगी। ये भी इसके नट खोलेंगे आप, ये नट रहे इसके, ये नट खाते इसका पेचकस कौन पावा पेचकस आपने किस तरीके का बनाना है देखियो। या चाउमीन खाने वाली चम्मच लेनी है, इसके जो दाते हुए अगर पतले हुए